ये टॉयलेट है। टॉयलेट में एंट्री के लेफ्ट साइड में वॉश बेसिन, उसके बाद वॉल मिक्सर टूटी, उसके बाद फ्रेंची टॉयलेट, इंग्लिश टॉयलेट, उसके बाद शावर का वॉल मिक्सर टूटी। राइट साइड में शावर, लेफ्ट साइड में इंग्लिश सीट, वॉल मिक्सर टोटी, वॉश बेसिन, द ड्रेन वाटर, टॉयलेट, ड्रेन वाटर, वेस्टेज वाटर,